सांस लीजिए, छोड़िए सांस, छोड़िए, बस। ट्रस्ट। फर्स्ट बताएं आप क्या प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, क्या क्या दिक्कत आ रही है आपको? मेरे को 1 साल से दिक्कत हो रही है। तो इसके पहले मैंने 5 डॉक्टर को दिखाया ढाका में। ढाका में? हाँ, बांग्लादेश? तो उन लोग ने मुझे बोला है कि मेरा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ओके। ठीक हो जाएगा, पर ठीक नहीं हो रहा है। जैसे कि कमर में इतना पेन होता है कि बैठ नहीं पाता हूँ, सो भी नहीं पाता हूँ, ऐसा चलने में भी प्रॉब्लम हो रहा है। कमर से दर्द पैर में जाता है? हाँ, पैर में जैसे कि पैर में पहले मेरा दर्द नहीं था, पहले पैर में ही था, कमर में बाद में हुआ। कमर में बाद में, ठीक है। और दर्द कहाँ है आपको? दर्द जैसे कि यहाँ से एकदम नीचे तक, कमर के नीचे तक होता है दर्द, और इस साइड में बहुत ज़्यादा है, पीछे का साइड में ज़्यादा है, और एकदम इस बराबर बहुत। इंडिया में कहीं और ट्रीटमेंट लिया आपने? मैंने यहाँ पर आने के बाद मेरे को बहुत पेन हुआ था कि जैसे कि मैं चल भी नहीं पा रहा था, उठ भी नहीं पा रहा था, तो मैंने थेरेपी लिया था। तो 10 दिन लिया है। 10 दिन के बाद उन लोगों ने बोला कि ठीक हो जाएगा आपको। वो कहाँ लिया है आपने? वो मैंने दिल्ली में लिया था। दिल्ली? अच्छा। तो उन लोग बोला है कि 10 दिन में नहीं होगा, आपको बहुत टाइम से लेना पड़ेगा तो ठीक होगा, ऐसा बोल रहा है। तो थेरेपी लेने के बाद कैसा लग रहा है अभी? जैसे कि ठीक नहीं लग रहा है, पेन जैसा है वैसा ही पेन। ये इस तरह आपका डिस्क है, डिस्क के बीच में जो ये जो हिस्सा है ना, दोनों वर्टिब्रा के बीच का जो डिस्क है, डिस्क पिंच होके कंप्रेस करता है और वो कई बार कैनाल में हिट कर देता है। हिट करने से फिर हमें रेडिएटिंग सप्लाई, पैर में दर्द आ जाता है। तो इस पैर में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एक पैर में ज्यादा? एक पैर में जैसे कि यहाँ से एकदम नीचे से ऊपर तक ऐसा। इस पे आइए, आप लेटिए, एक बार आपका असेसमेंट करते हैं, उसके बाद आपको लाइट करते हैं। माइल्ड स्कॉलियोसिस लग रहा है मुझे, देखिए वर्टिब्रा यहां से शिफ्ट हो रहा है, शिफ्ट होके ये इस तरफ जा रहा है। ये पेन है? यहां से मसल्स पूरी कॉन्ट्रैक्ट और टाइट है इनकी, ये वाला। रिलैक्स कीजिए मैम, लूज कीजिए। थोड़ा सा मोबिलाइज कर लेते हैं ग्लूट्स मसल को। पूरा आपका जो पीछे का फेशिया है वो टाइट हुआ है मैम। ज्यादा बैठते हैं आप? हाँ जी, जैसे कोई पकड़ के रख दिया है, ऐसा जकड़ गया है पूरा यहाँ से। ठीक। पानी कितना पीते हैं आप? कम पीते हैं ना, पानी थोड़ा बढ़ाइए। दिस इज योर सर्वाइकल, दिस साइड इज ओके, बट इधर टाइट है, देखो ये पूरा टाइट है। रिलैक्स करो, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, breathe in, breathe out, loose, loose, loose. One more time, breathe in, breathe out. Yeah, relax. Loose, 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 relax. One more time. Decompress. Relax. सांस लीजिए, छोड़िए, यस, सांस लीजिए, छोड़िए, नेक के पीछे लाइए हाथ,
रिलैक्स छोड़िए। मैं इधर रिलैक्स। ओपन, एल्बो नीचे। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ट्रस्ट, रिलैक्स। ठीक हो? गुड। Breathe in, breathe out. Relax. Breathe in, breathe out. Relax. लेग के पीछे हाथ लाइए, रिलैक्स छोड़िए, एल्बो नीचे लेके आइए। लूज लूज, इसको लूज छोड़। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, लूज में, लूज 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 लूज। थ्रस्ट, रिलैक्स। Shorter compared to this one. This is called limb discrepancy. इसको अलाइन कर लेते हैं। यूज कीजिए मैम। सांस लीजिए, छोड़िए। थ्रस्ट, रिलैक्स। They are equal. यूज कीजिए मैम। रिलैक्स, सांस लीजिए, छोड़िए। थ्रस्ट, रिलैक्स। यूज कीजिए मैम, यूज। धीरे छोड़िए पैर। यस, धीरे छोड़िए। रिलैक्स। यूज। Breathe in, breathe out. Okay, relax. बिल्कुल रिलैक्स कीजिए मैम। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए। देखिए यहाँ टाइट है, इधर लूज है, ये वाला टाइट हो गया। ये गॉल ब्लैडर एरिया। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। दिस इज कॉल्ड विसरल ऑस्टियोपैथी, जिससे आपके सारे ऑर्गन्स रिलैक्स हो जाएंगे। गैस्ट्रिक और वो सब जो ट्रबल है वो कम हो जाएगी। ये देखिए यहां से आपका इंटेस्टाइन्स टाइट है, डायफ्राम, लीवर, रिलैक्स, यूज। ये देखिए यहां से हम आपको अलाइन कर रहे हैं। दिस, रिलैक्स, यूज कीजिए बिल्कुल। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस, छोड़िए, बस। यूज, ब्रीद इन, this hand put here, relax. Like that. Yeah, relax.
लॉक माय फिंगर, मेरी फिंगर को लॉक करो, मेरी फिंगर के ऊपर आपकी फिंगर लाइए, एल्बो आगे टच कीजिए, एल्बो से सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। बस वॉक। पानी देखो, शायद इस बॉटल में पानी पानी पियो थोड़ा सा।